कि जब हाकिम होता है हाकिम के हक में बात करता है शायद वो ज़ालिम हो ये, अच्छा जालम शासक पोखे कथा बोला इटोलो दुष्ट सबसे बड़ा लक्षण। तेसरे निशान यह है कि मसाइल फरिया किस कुछ हैं जो उसूल है ईमान कुफुर का है फर्ज का है वाजिबात का है जिसमें कोई इख्तलाफ नहीं है ইসো ছোড় মসাইলে লেকার লম্মত ইখতলাফ করতে হয় আলম সু হলীল দুষ্ট আলমদের কাজে হচ্ছে নিজের অ্যাবিলিটি বাড়ানোর জন্য শাখাগত মশলা মাসাইল নিয়ে মানুষের মধ্যে কী করে দিবে বিপর্তি সৃষ্টি করে দিবে এদের কাজে হচ্ছে ব্রিটিশের মতো ডিভাইড অ্যান্ড রুল ভাগ করো এবং শাসন করো এটা তো আর শাসন করতে পারবে না ভাগ করো আর হাদিয়া খাও আল্লাহ রবুল আলামিন যাকে ভালোবাসেন তাকে ঐক্যের প্রতীক বানান আর যাকে পাক অপছন্দ করেন তার দ্বারাই উন্মতের মধ্যে এই শয়তান তার থেকে কাজ নেয় শয়তানের কাজ সে করে যতক্ষণ পর্যন্ত একটা লোক মুসলিম ততক্ষণ পর্যন্ত তার বিরুদ্ধে শত্রুতা পোষণ করা যাবে না আমি যতজনকে জিজ্ঞাসা করছি এই কথায় কথা আমি কু ভাই কাফের তো হয় নাই নাকি কোনা কাফার তো হয় না আমি তো তাহলে তো পাক বলছে আদমি কাফের নিয়ে বানতায় তবতু আমার দিকে বস্তা থাকে कुछ भी हो तार भी तो जोतो बोले था को ठीक है सुना भाई जोतो बोले था को कामी बुझा बोता है के बोल वो जब तक वो मरते नहीं है उस उससे उम्मीद बांध कर रखना चाहिए कि बंदा सही हो जाएगा अगर मैं कोशिश करूं तो उम्मीद पर दुनिया कायम रहता है मोरे कैसे शेष मरने के बाद भी चूंकि वो इस्लाम पर ही उसका इंतकाल हुआ है तब भी वो हमारे दुआ का मुस्तक है क्या अल्लाह उसको माफ कर दो वो समझ नहीं पाया एक है समझती नहीं है, अमल कम करते हैं दूसरा समझते हैं बहुत अमल भी करते हैं लेकिन अपने आप को बड़ा समझते हैं ये तो इस बंदे से भी बदतर है एक बंदा गुनाह करते हैं लेकिन अल्लाह के पास शर्मिंदा है और एक बंदा इबादत करता है लेकिन उसके अंदर किबिर है अल्लाह के पास ये गुनाहगार शर्मिंदा बंदा उस मतकबर इबादत करने वाला आदमी से बहुत बेहतर है